सबसे भारी किरण कौन सी है अल्फा रक्त में उपस्थित हिमोग्लोबिया रक्त में उपस्थित हिमोग्लोबिया जटिल प्रोटीन होता है जो डैश से संपन्न होता है लोहे से ओके हसन गैस का रासायनिक सूत्र है एन टू एन टू ओके गुड कौन सी गैस उत्कृष्ट गैस है ऑक्सीजन ओके okay, किस विटामिन से हड्डियों को मजबूती मिलती है विटामिन डी ओके okay, बी सी जी का उपयोग डैश की रोकथाम के लिए किया जाता है रोग ओके okay, में डैश शामिल होता है कापर और जिंक ओके okay, लैड पेंसिल बनाने में प्रयोग होने वाला पदार्थ कौन सा है ओके okay, कौन सी कौन सा बायोगैस का प्रमुख घटक है मैडविक की आवर्ती सारणी किस पर आधारित है परमाणु बार संतरे में विटामिन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है सी ओके तो बर्फ का गलनांक डैश है 0 डिग्री सी कौन सी धातु को लोहे के साथ प्रयोग करने से स्टेनलेस स्टील बनता है क्रोमियम ओके तो आकाश पिंडों को देखने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है टेलीस्कोप ओके तो मनुष्य के, मनुष्य शरीर में शरीर के किस अंग द्वारा रक्त का शुद्धिकरण होता है ओके okay. मनुख के शरीर में रक्त की मात्रा कितनी होती है सात परसेंट ओके okay. एलपीजी सिलेंडर में किन गैसों का मिश्रण होता है बिटेन, बिटेन और प्रोमियम। ओके ठीक है। एक हाउस पावर डैश वाट के बराबर होता है ए सात सो ठीक है प्रकाश संश्लेषण में डैश अधिकतम होता है लाल प्रकाश ओके okay. मनुष्य के शरीर का प्रमुख अंग कौन सा है गुड गुड वेरी